यह है दुनिया का सबसे खूबसूरत पक्षी मोर। उसके रंग बिरंगे पंख न सिर्फ दिल जीत लेते हैं, बल्कि जब वह नृत्य करता है तो ऐसा लगता है जैसे आसमान जमीन पर उतर आया हो। लेकिन क्या आप जानते हैं, मोर सिर्फ तब नाचता है जब बारिश आने वाली होती है। उसकी हर एक चाल में छुपी होती है एक खामोश दुआ, और हर पंख में बसी होती है प्रकृति की एक नई कहानी। यह सिर्फ एक पक्षी नहीं है, यह है खुशी का पैगाम और प्रकृति का जादू।